पापा जी आपका कॉल आया है, प्लीज आप कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। पापा जी किसी को आपसे बहुत ही जरूरी बात करना है, प्लीज आप कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। पापा जी कहाँ पे हो आप? आपका कॉल का घंटी बहुत ही देर से बज रहा है पापा जी, प्लीज पिक अप द कॉल। पापा जी कोई आपसे बहुत ही जरूरी बात करने के लिए आपको बहुत ही देर से कॉल कर रहे हैं, कृपया करके आप अपना थोड़ा सा वक्त निकाल कर कॉल उठा लीजिए पापा जी वरना कॉल कट जाएगा।